नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, मैं एक बार फिर से आप लोगों के सामने एक अमेजिंग वीडियो लेकर आ गया हूँ। ये ट्रैक्टर से चलने वाली मिनी 6N17 राइस मिल है। ये देख लीजिए, इसका बेहतरीन क्वालिटी में परफॉर्मेंस है। देखिए कितनी बेस्ट क्वालिटी का चावल निकासी कर रही है मशीन। और ये आयसर एक सिलेंडर के ट्रैक्टर से चल रही है। और ये देखिए आपके सामने ये लाइव मशीन चलाई जा रही है। देख लीजिए किसान भाई कितना बेहतरीन, 1% का टूटन नहीं है। तो जो भी किसान भाई हमारे इस मशीन को लेना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके मशीन मंगवा सकते हैं। और इस मशीन को किसी भी ट्रैक्टर से आसानी से चलाया जा